वेलकम टू ऑनलाइन चाणक्य एकेडमी स्टैंडर्ड 12th कॉमर्स सब्जेक्ट अकाउंट्स चैप्टर नंबर 4 रिकंस्ट्रक्शन ऑफ पार्टनरशिप फर्म। लास्ट जर्नल एंट्री और एग्जांपल 7th हमने कंप्लीट किए, ठीक है। आज एग्जांपल 8 लेना है, लेकिन उससे पहले जर्नल एंट्री फिर से रिवाइज करेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको पता है जर्नल एंट्री आर मोस्ट इम्पोर्टेंट फॉर दिस चैप्टर, फॉर चैप्टर नंबर 5th एडमिशन, फॉर चैप्टर नंबर 6 रिटायरमेंट और डेथ ऑफ पार्टनर। सो फर्स्ट वी रिवाइज ऑल जर्नल एंट्री एंड देन वी सॉल्व एग्जांपल नंबर 8, क्लियर। नाउ जर्नल एंट्री रिलेटेड टू रीवैल्यूएशन ऑफ असेट्स एंड लायबिलिटी। First, when there is an increase in the value of asset, अगर आपके asset की value increase हो रही है, it is a profit, जो भी हमने discuss किया, a profit, then we have to credit revaluation. Revaluation को credit करना है, तो debit क्या हुआ? Respective assets. So entry will be assets account debit to revaluation account credit. Clear? Second. When there is decrease in the value of asset, if asset decrease, it is a loss. If loss, then we have to debit revaluation account. So the entry will be revaluation account debit to assets account credit. Being the assets valued is decreased due to revaluation is recorded. Third, when there is a provision of bad debt reserve or discount reserve, it is a loss. So revaluation will be debited, so the entry will be revaluation account debit to bad debt reserve account credit to discount reserve account credit. Fourth, if there is an unrecorded asset, income receivable or prepaid expense means profit, then entry will be respective unrecorded asset account debit, income receivable account debit, prepaid expense account debit to revaluation account credit. Clear? Being unrecorded asset, income receivable and prepaid expense are recorded. Now, fifth entry, if there is an increase in amount of liability, liability increase, it is a loss. So, revaluation account debit to respective liabilities account credit. Sixth, if there is decrease in the amount of liability, here liability is decrease. If liability is decreased, then there is a profit. If profit, then we have to credit our revaluation account. So the entry will be respective liability account debit to revaluation account credit. Clear? Now seventh, when the entry made for unrecorded liability, which is a loss. So revaluation account debit to outstanding liability account credit. And eighth, when revaluation account is closed, there may be two situations, if profit or loss. If profit, then we debit revaluation and credit partner's capital or current account. If there is a loss, then we debit partner's capital or current account and revaluation account will be credited. Any confusion? Example 8. Harish, Dhruvil and Manoj are the partners of partnership firm. Their profit sharing ratio is 3:2:1. Balance sheet is given. यहाँ पर आपको जर्नल एंट्री एंड रिवैल्यूएशन अकाउंट जो हमने एग्जांपल 7 किया, सेम एग्जांपल 8,
सो पहले हम जर्नल और रिवैल्यूएशन अकाउंट ड्रॉ करेंगे, क्लियर। चलो सिर्फ जर्नल और रिवैल्यूएशन है, सो सिर्फ हम एडजस्टमेंट ही सॉल्व करेंगे। जैसे एडजस्टमेंट नंबर वन, लैंड वैल्यू इज इंक्रीज्ड अप टू 350,000। इंक्रीज अप टू का मतलब हुआ कि आपको लैंड की वैल्यू 350,000 रखनी है। तो चलो बैलेंस शीट में चेक करो लैंड की वैल्यू कितनी है। बैलेंस शीट में लैंड की वैल्यू 300,000 है और आपको रखनी है 350। इट मीन्स यहाँ पर आपकी लैंड की वैल्यू 50,000 इंक्रीज हो रही है, दैट इज अवर प्रॉफिट। एंड बिल्डिंग वैल्यू इज इंक्रीज, बिल्डिंग में क्लियरली बोला है इंक्रीज द बाय 70, यानी बिल्डिंग में आपको 70,000 इंक्रीज करने हैं। सो द जनरल एंट्री विल बी लैंड अकाउंट डेबिट 50,000, बिल्डिंग अकाउंट डेबिट 70,000, टू रिवैल्यूएशन अकाउंट क्रेडिट 1,20,000। योर रिवैल्यूएशन विल बी क्रेडिटेड, सो क्रेडिट साइड ऑफ रिवैल्यूएशन 50,000 फॉर लैंड, 70,000 फॉर बिल्डिंग, क्लियर। नाउ सेकंड एडजस्टमेंट, मशीनरी वैल्यू किप अप टू दैट मींस सेम 150 रखनी है। तो चलो देखो मशीन की वैल्यू तो 200,000 थी, अब सिर्फ 150 रखनी है, यानी देयर इज अ लॉस ऑफ 50,000। इफ देयर इज अ लॉस देन वी हैव टू डेबिट रीवैल्यूएशन अकाउंट, सो द जनरल एंट्री विल बी रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट 50,000 टू मशीनरी अकाउंट क्रेडिट 50,000। रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट 50,000 टू मशीनरी, वैल्यूएशन इज डेबिटेड, सो हियर वी डेबिट रीवैल्यूएशन 50,000, क्लियर। एंड पर्टिकुलर मशीनरी। थर्ड, इन्वेस्टमेंट वैल्यू डिक्रीज्ड 20%। इन्वेस्टमेंट आर 1,20,000, उसका 20% कितना होगा 24 डिक्रीज, सो देर इज अ लॉस। इफ देर इज लॉस देन वी हैव टू डेबिट रीवैल्यूएशन अकाउंट, सो द एंट्री विल बी रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट 24,000 टू इन्वेस्टमेंट अकाउंट क्रेडिट 24,000। सो डेबिट साइड ऑफ रीवैल्यूएशन 24, पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट अकाउंट। नाउ एडजस्टमेंट नंबर 4, प्रोवाइड 10% फॉर बैड डेट रिजर्व, 5% फॉर डिस्काउंट रिजर्व डेटर। चलो पहले इसके लिए हम एक शॉर्ट वर्किंग नोट बनाएंगे। जैसे आपके पास डेटर की अमाउंट है 80,000, तो सबसे पहले बैड डेट रिजर्व डिडक्ट होगा, यानी 10% ऑफ 80,000 इज 8,000, सो कितना बचा 72 का 5% दैट इज 3,600, क्लियर। सो 8,000 आपको BDR मेंटेन करनी है, 3,600 आपको डिस्काउंट रिजर्व मेंटेन करना है। बोथ आर कंसिडर एज अ लॉस, सो रिवैल्यूएशन विल बी डेबिटेड फॉर 11,600, सो द एंट्री विल बी रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट 11,600 टू बैड डेट रिजर्व अकाउंट क्रेडिट 8,000 टू डिस्काउंट रिजर्व अकाउंट क्रेडिट 3,600। चलो रीवैल्यूएशन क्या हो रहा है, डेबिट, सो डेबिट साइड ऑफ रीवैल्यूएशन। नेक्स्ट एडजस्टमेंट, 50% स्टॉक इज डिक्रीज्ड बाय 10, 50% स्टॉक ही डिक्रीज करना है। टोटल स्टॉक 15,000 है, चलो उसका 50% हुआ 7,500, अब 7,500 का 10% डिक्रीज करेंगे, सो 7,500 का 10% विल बी 750 ओनली, सो देयर इज अ लॉस। सो द एंट्री विल बी रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट रुपीज 750 टू स्टॉक अकाउंट क्रेडिट 750। यहाँ पर रीवैल्यूएशन डेबिट हो रहा है, सो वी डेबिट रीवैल्यूएशन, सो डेबिट साइड ऑफ रीवैल्यूएशन रुपीज 750, पर्टिकुलर में लिखेंगे हम स्टॉक अकाउंट, क्लियर। नाउ नेक्स्ट एडजस्टमेंट 6, अनरिकॉर्डेड आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस अमाउंटिंग टू 2,000। अनरिकॉर्डेड आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस इज अ लॉस, सो रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट 2,000 टू आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस अकाउंट क्रेडिट 2,000। Your revaluation is debit, so debit side of revaluation 2,000, particular outstanding expense account. Next,
अनरिकॉर्डेड प्रीपेड रेंट, प्रीपेड रेंट मींस वन टाइप ऑफ एसेट, इट विल बी कंसीडर हियर एज अ प्रॉफिट, ए प्रॉफिट देन वी क्रेडिट रिवैल्यूएशन अकाउंट, सो द एंट्री विल बी प्रीपेड रेंट अकाउंट डेबिट 3000 टू रिवैल्यूएशन अकाउंट क्रेडिट 3000, ये रिवैल्यूएशन इज क्रेडिट, सो क्रेडिट साइड ऑफ रिवैल्यूएशन अकाउंट 3000 बाय प्रीपेड रेंट अकाउंट, क्लियर? चलो नाउ फर्स्ट वी क्लोज रिवैल्यूएशन, योर टोटल ऑफ क्रेडिट साइड इज मोर 50,000, 70,000, 3000, इट मींस 1,23,000, हायर अमाउंट विल बी रिकॉर्डेड ऑन बोथ द साइड, सो डेबिट साइड वी रिकॉर्ड एज अ टोटल 123, सो डिफरेंस will be 34650 is distributed between partner in the ratio 3:2:1, it means Harish received 17325, Dhruvil received 11550, Manoj received 5775, clear? And entry will be revaluation account debit to Harish capital account credit 17325, to Dhruvil's capital account credit 11550, to Manoj's capital account credit 5775, clear? And the total of general entry 2,46,000.